found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. That's around my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about. अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं रमज़ान स्पेशल में चिकन वेजिटेबल रोल। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट चाहिए, चिकन लिए है, हमने चिकन को बॉईल कर लिया, इसके रेशे कर लिए, मटर को भी बॉईल कर लिया, गाजर लिया, इसको कद्दूकस कर लिया, बंद गोभी को भी कद्दूकस कर लिया, शिमला मिर्च को भी कद्दूकस कर लिया और आलू लिए, इनको बॉईल करके मैश कर लिया। और जो चिकन की यखनी थी उसको हमने सेपरेट गिलास में निकाल लिया। 1 टीस्पून नमक लिया, 1 टीस्पून चाट मसाला, थोड़ी सी ग्रीन चिली, 1 टीस्पून गार्लिक का पेस्ट, 1 लेमन लिया और हमने रोल पत्ती ले लिया। हम लोग कढ़ाई के नीचे फ्लेम ऑन कर लेंगे, मीडियम फ्लेम ऑन करना। 3 टेबलस्पून ऑयल डालें, इसके बीच पहले गार्लिक का पेस्ट डालेंगे, इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। हमारा लहसुन फ्राई हो गया, अब इसके बीच डाल देंगे गाजर, इसको अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। गाजर हमारी फ्राई हो गई है, अब इसके बीच डालेंगे बंद गोभी, इसको थोड़ा सा फ्राई कर लें। शिमला मिर्च डाल के अब हमने इसको भून लिया। अब हम इसके बीच डालेंगे चिकन और मटर। ये बॉयल हुए थे इसलिए इसको थोड़ा सा लास्ट पे डालें। ये मिक्स हो गया चिकन और मटर, इसके बीच डाल देंगे सोया सॉस 1 टीस्पून, सोया सॉस, 2 टीस्पून चिली सॉस, इसको मिक्स कर लें। अब हम इसके बीच सारे मसाले डालेंगे, चाट मसाला, नमक, मिर्च और लेमन। अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह, सारे मसाले ताकि मिक्स हो जाए। हमारे मसाले अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं और ये फ्राई भी हो गया हमारा मटेरियल। अब इसके बीच डालेंगे आलू। अब सारे मटेरियल को मिक्स करेंगे और आलू को। अब हम इसमें इसके बीच यखनी डाल के इसको अच्छी तरह पका लेंगे ताकि अच्छी तरह मिक्स हो जाए सारा कुछ और मज़े का हमारा मटेरियल तैयार हो जाए। ये हमारा मटेरियल बन गया है, देखें। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे 10 मिनट के लिए। अब हम अपने रोल बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ मैदा लिया है, इसके बीच पानी डाल के इसका पेस्ट बना लिया, देखें। अब थोड़ा सा हमारा मटेरियल ठंडा हो गया, थोड़ा सा मटेरियल लेंगे, हमने मटेरियल रोल पत्ती के दरमियान में रख के
चारों तरफ मैदे वाला पेस्ट लगा लें। अब हमने इसको साइडों से फोल्ड कर लेना है इस तरह। फिर मैदे वाला पेस्ट लगाना, फिर इसको इस तरह रोल करना। ये हमारा रोल बन के तैयार है। इसी तरह ही हमने सारे रोल बना लेने। हमने रोल बना लिए। अपने पैन को मीडियम फ्लेम पे रख लिया। ऑयल हमारा गर्म हो गया। अब रोल को फ्राई कर लेंगे। रोल फ्राई हो गए। अब हम इनको सर्व कर लेंगे।